देखिए, लॉबस्टर एक ऐसा प्राणी है जिसे जिंदा ही उबाल के खाया जाता है। लेकिन अब सवाल ये आता है कि इसे जिंदा ही उबाल के खाना क्या ज़रूरी है? इसे मार के भी तो उबाल के खाया जा सकता है ना? अरे हाँ भैया, बताता हूँ। देखिए, लॉबस्टर एक ऐसा प्राणी है जिसे मारने के 2-3 घंटे के बाद अगर इसे उबाला जाता है तो इसके अंदर एक ऐसा बैक्टीरिया पैदा हो जाता है जो कि पकाने पर भी नहीं मरता और इंसान के पेट में जाते ही बहुत ही भयानक पेट दर्द, उल्टी और ज़्यादा तबीयत खराब होने पर इंसान की मौत भी हो सकती है। इसी वजह से इसे जिंदा ही उबाल के खाया जाता है। लेकिन पुराने समय में यही माना जाता था कि इन्हें दर्द का एहसास नहीं होता है, लेकिन एक प्रयोग से पता चला कि इन्हें भी दर्द का एहसास होता है। इसी वजह से गवर्नमेंट ने इसे जिंदा ही उबालने पर बैन लगा दिया।